क्या आपको भी सुबह उठते ही ऐसा महसूस होता है कि आपकी नाक बंद है? आपको महसूस होता है कि आपको जुकाम जैसा महसूस हो रहा है? तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए आपको सिर्फ़ एक प्राणायाम का अभ्यास करना है। चलिए आइए देखते हैं उस प्राणायाम का अभ्यास कैसे करते हैं। भस्त्रिका प्राणायाम करने के लिए सबसे पहले किसी भी आरामदायक आसन में बैठ जाएँ। उसके बाद अपने दोनों हाथों को कंधों के पास लाएँ, फिर आँखों को बंद करें। हाथों को उठाते हुए श्वास लें और हाथों को नीचे लाते हुए श्वास बाहर की ओर निकालें। इस तरह से 20 बार दोहराएं। ये आपका एक राउंड हुआ। इसी प्रकार से आप 4 से 5 राउंड करें। इसके डेली अभ्यास से आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा।